You guys can make this cheesy keema paratha at home which I made using beef mince. आप मटन या चिकन भी यूज़ कर सकते हैं। Add oil in a pan, साथ में डालें कीमा, कलर चेंज होने तक पकाएं एंड देन मिक्स इन द जिंजर गार्लिक पेस्ट। फिर साथ में डालें सॉल्ट, गरम मसाला, सूखा धनिया, रेड चिली फ्लेक्स एंड क्यूमिन सीड्स। मिक्स इट वेल। फिर ऐड सम वाटर ताकि कीमा अच्छे से पक जाए। पानी को अच्छे से ड्राई कर लेना है। व्हेन इट्स ऑलमोस्ट डन, ऐड सम चॉप्ड अनियंस, ग्रीन चिलीज, फ्रेश कोरिएंडर लीव्स, साथ में थोड़ा सा चाट मसाला भी। अब अच्छे से मिक्स कर लेना है एंड मेक श्योर देन देयर इज़ नो एक्स्ट्रा मॉइस्चर लेफ्ट। लास्टली हेयर आई टुक फ्रोज़न पराठा, यू कैन यूज़ होममेड पराठास टू। फिलिंग करें विद प्रिपेयर्ड कीमा एंड चीज़ और पका लें इसे। योर चीज़ी पराठा इज़ रेडी, डू ट्राई क्योंकि एज़ यू नो होममेड इज़ द बेस्ट।